गोलियों में किस तरह बनाना है कहा गया है मेरा अब ये देखें ये गोलियों पहले से डाल के रखी है इसमें छोटी छोटी गोलियां ये ये गोलियां हैं ये गालबन बीस नंबर की हैं जितनी छोटी छोटा नंबर हो उतनी गोलियां छोटी होती चली जाती हैं शायद या जो भी सूरत हो मुझे याद नहीं रहा पूरा बाद गोलियां बहुत बारीक आती हैं यहाँ अमूमा नेल्सन वाले बहुत बारीक गोलियां देते हैं तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता मोटी गोलियां हों या छोटी गोलियां हों अगर सफर में जाना हो तो छोटी बेहतर रहती हैं कि तो उनकी डिस्पेंसेशन आसान है थोड़ी सी चंद गोलियां भी दे दें दे तो बहुत सारे मरीज उसमें भोग सकते हैं इसलिए आमतौर पर हम हम यह इस्तेमाल करते हैं साइज गोलियों का ये है दवा बनाने का तरीका गोलियों में डाल दिया जाए आमतौर पर होम्योपैथ जो जो ज़्यादा पड़ा हुआ है वो कहते हैं इन सब गोलियों को पहले कागज़ पर डालो उस पर खुश करो और फिर खुश करने के बाद दोबारा शीशों में डालो और वो कहते हैं कि अगर इसके अंदर नमी रहे तो इर्द गिर्द की चीज़ें चूसती है और इस तरह उसमें और चीज़ें भी शामिल हो सकती हैं अगर ऐसे तवाम तो में पड़ें तो जो इस कागज़ पर डालते हैं उस पर जितनी दवा इसमें है उससे लाखों गुना ज़्यादा दूसरी चीज़ें मौजूद हैं आप झाड़ पूछ के साफ कर लें कागज़ की अपनी कीमियाई मादे हैं जिस जिनसे कागज़ बना है वो उसके अंदर मौजूद रहते हैं फिर हवा में से गुजरेगी वहाँ गिरेगी और जब तक तो वो खुश्क हो उस वक्त तक और चीज़ें गर्द गर्द उस पर तो बैठता रहेगा इसलिए सारे वहम है मैं तो आमतौर पर इतनी बड़ी शीशे में सात कतरे तकरीबन डाल दिया करता था उसको शेक कर लिया, एक दफ़ा भीग गई तो थोड़ा सा भीगी रहे तो घर नहीं बल्कि मरीज़ को ज़्यादा यकीन होता है कि मुझे दवाई मिल रही है और कुछ देर के बाद खुश्क हो जाती है तो ठीक रहती है